और एक ऐसा अनोखा देश जहाँ पर जब जब खाते समय अगर आप लोगों ने में से किसी ने आवाज नहीं निकाली तो वहाँ पर आप लोगों को जाहिल समझा जाएगा, पर ये देश कौन सा है। और तस्वीर में छपी इन लोगों की कहानी आपको जानकर हैरान कर देगी। और चाय के छल्ली के आगे वाला हिस्सा का काम क्या होता है, आगे आने वाले फैक्ट को सुनकर आप बिना बोले ही चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। फैक्ट नंबर 10। और एक बार अमेजोन के प्रोडक्ट मात्र 13 मिनट के अंदर ही आ गया था। अमेजोन से हम प्रोडक्ट मंगाते हो तो कम से कम 5 से 6 दिन में ही आता है, लेकिन दुनिया के सबसे फास्टेस्ट अमेजोन की डिलीवरी मात्र 13 मिनट में हुई थी। और इस चीज को ऑफिशियली काफी ज्यादा हद तक रिकॉर्ड भी किया गया था। फैक्ट नंबर 9। दोस्तों हम लोगों में से कुछ ऐसे भी लोग रहते हैं दूसरे के जो खाने के आवाज़ से काफी ज्यादा हम तक काफी ज्यादा एलर्जी रहती है। इस वजह से लोगों को ये ज्यादा कोशिश रहती है कि खाना खाते समय उनके मुंह से ज्यादातर आवाजें ना निकला किया जाए। लेकिन दोस्तों अगर मान लीजिए आप जापान जाते हो तो आपको इस कोशिश को छोड़कर आपको खाते समय आपके मुंह से आवाज निकलना जरूरी माना जाता है। दरअसल जापान में जब हम नूडल को हम खाते हैं और नूडल को मुंह में रखते हैं, अगर हम तेज आवाजें नहीं निकालेंगे, जापान में मात्र स्लम्पिंग साउंड की एकमात्र परंपरा को भी निभाते हैं वहाँ के लोग। अगर मान लीजिए स्लम्पिंग साउंड जितना भी तेज होगा उतना नूडल को काफी ज्यादा टेस्टी भी माना जाता है। अगर मान लीजिए आप थोड़ा सा भी आवाज नहीं निकाली तो आपको रूट बिहेवियर के तौर पर इसके अपनाया जाता है और वहाँ के लोग काफी ज्यादा गुस्से भी हो जाएंगे। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? फैक्ट नंबर 8। दोस्तों क्या आप टूथब्रश करने से पहले आप क्या टूथब्रश को गीला करते हो? अगर आप करते हो तो आप बिल्कुल 90% यानी कि 100% में से 90% लोग कुछ ऐसे ही करते हैं। हम अपने ब्रशों को काफी ज्यादा हद तक पानी में भिगाते हैं, उसके बाद हम टूथपेस्ट लगाकर हम ब्रश करते हैं। ऐसा काम करने की हमें कभी जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी हम इंसान कुछ ऐसे ही काम करते रहते हैं। उन्हीं में से मात्र 10% कुछ ऐसे भी लोग रहते हैं जो बिना ब्रश को धोए टूथपेस्ट लगाकर ब्रश किया करते हैं। You very चालाक ब्रो। फैक्ट नंबर 7। और दोस्तों अगर आप भी इन लोगों को देखकर अगर आप स्पेशल फोर्सेस समझ रहे हो तो दरअसल आप बिल्कुल गलत हो। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये स्पेशल फोर्सेस नहीं बल्कि एक मात्र क्रिमिनल JCN के नाम से इसे जाना जाता है और CGNG के मेंबर के नाम पे इसे जाना भी जाता है, जो मैक्सिको के मोस्ट पावरफुल गैंगों में से एक माना जाता है, जो हजारों निर्दोषों लोगों के मौत की घाट उतार चुका है। यहाँ तक नेताओं को भी नहीं छोड़ा है इन लोगों ने। दर्जनों जजों और पुलिस अधिकारियों को भी इन लोगों ने मौत के घाट उतार दिया है। माफ कीजिएगा ये ठीक नहीं हो रहा सर, आप गलत कर रहे हैं सर। फैक्ट नंबर 6। और चाय वाले छन्नी के ऊपर इस वाले हिस्से को तो आपने बहुत बार देखा होगा। भला इनका काम क्या होता है? इसका 2 बहुत ज्यादा मुख्य काम है। अगर मान लीजिए आप चाय को गर्म करते हो और चाय को इसे छानते हो तो ये पतीली पर रख के इसे चाय को छाना जा सकता है। ऐसा अगर बिल्कुल नहीं दिया जाएगा तो ये बिल्कुल चाय के पतीली में ही गिर जाएगा। चाय के पतीले में ये सब दिया गया होगा तो आप बिल्कुल पतीले के कोर्नर में आप बिल्कुल इस तरीके से रख पाओगे। दरअसल इसका दूसरा काम होता है, यानी कि इस चाय छन्नी को बनाने के लिए मात्र इसे प्रेस करके इस चाय छन्नी को बनाया जाता है। फिर अगर मान लीजिए प्लास्टिक का है तो इसे मात्र प्लास्टिक को प्रेस करके इसे बनाया जाता है। दरअसल इसे आगे का हिस्सा कुछ इस तरीके से दिया जाता है, अगर मान लीजिए प्रेस करते समय ये टूटे नहीं, इस वजह से इसे दिया जाता है। इसे मात्र मोल्ड करने में भी काफी हद तक आसानी भी होती है। फैक्ट नंबर 5। दोस्तों ये बात हम सभी लोग जानते हैं कि अमेरिका का राष्ट्रपति दुनिया के सबसे ज्यादा ताकतवर इंसानों में से एक माना जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अमेरिका में अगर मान लीजिए कोई जेल में रहते हुए भी अगर राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ सकता है? यह वहाँ का मात्र संविधान में राष्ट्रपति बनने के लिए वहाँ पर मात्र 2 अयोग्यताओं भी लिखी गई है। पहला, राष्ट्रपति बनने के लिए मूल रूप से उस इंसान को भारत की यानी कि अमेरिकी नागरिक पैदा होना चाहिए। दूसरा, व्यक्ति मात्र 35 वर्षों के कम से कम होना चाहिए। You very चालाक ब्रो। फैक्ट नंबर 4। दोस्तों आप लोगों ने तो चींटियों को मिट्टी में काम करते हुए बहुत बार देखा होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं जो चींटियां होती है केवल 12 घंटों में केवल 8 मिनट का ही रेस्ट लेती है आराम करने के लिए। लेकिन मैं आसान भाषा में कहूँ तो मात्र चींटियां 16 घंटे में यानी कि 24 घंटे में मात्र 16 मिनट ही लेती है आराम करने के लिए। बाकी पूरे टाइम ये चींटियां काम करती रहती है ना वीडियो अमेजिंग। फैक्ट नंबर 3। दोस्तों दरअसल आपने बहुत बार ये बात नोटिस जरूर किया हो कि ज्यादातर हम सूर्य में रहने से हमारी जो स्किन होती है वो ज्यादा लाल हो जाती है। तो इसलिए होता है क्योंकि हमारी जो स्किन के जो सेल होती है वो काफी ज्यादा हद तक सुसाइड भी कर रही होती है, ताकि वो काफी ज्यादा हद तक कैंसर के कारण ना बन पाए, है ना वीडियो अमेजिंग। फैक्ट नंबर 2। अब जरा इस जीव को देखिए ध्यान से। दरअसल ये क्रेप्टर नाम के एकमात्र प्रजाति के नाम से इसे जाना जाता है। झींगे जैसे इतने ज्यादा छोटे जीव को खाने के लिए उनका दांत कुछ इस तरीके से बनाया गया है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। दांत कुछ इस तरीके से बनाए जाते हैं जिनकी आप पानी को बिल्कुल फिल्टर भी कर सकते हैं। ये जानवर ये जीव अपने अंदर बहुत ज्यादा पानी लेते हैं, जिसकी वजह से ये छोटे जीव इनके दांतों में फंस जाते हैं। इनके जो दांत होते हैं वो काफी ज्यादा सबसे जानवरों में से स्टाइलिश दांतों में से एक माना जाता है।
मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। फैक्ट नंबर 1। और दिल्ली से 100 किलोमीटर दूर हरियाणा का झज्जर जिले में एकमात्र अनोखा गांव है जहां सवा इस गांव में पूरी तरीके से कोई भी तकनीक नहीं पहुंच पाई है। आपको ये बात जानकर हैरानी होगा, गांव के मात्र 12 साल का लड़का मात्र इस तकनीकों के पास बहुत ज्यादा हद तक पहुंच भी गया है। ये हम बात करें 8वीं क्लास में पढ़ने वाले कार्तिकीय झाकिया की। उन्होंने मात्र यूट्यूब से देखकर उन्होंने मात्र 3 लर्निंग ऐप को भी बना डाला, जिसके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं होगा। लड़के ने अपने नाम को मात्र गुनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम भी दर्ज करवा लिया है ना। वीडियो अमेजिंग। अरे हाँ भाई हाँ। तो भाई लोग इसी तरह के कमाल के अमेजिंग फैक्ट देखने के लिए भैया आपका दिल जो देना होगा दो, वरना लाइक करो फॉलो करो। तो दोस्तों ये थे कुछ अमेजिंग फैक्ट जो आपको मालूम होना चाहिए। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आप इस वीडियो को फेसबुक पर देखने हैं तो पेज को फॉलो जरूर कर लीजिए। मिलते हैं फिर एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।